नमस्कार, मैं मीनाक्षी महेश्वरी डेली कुकिंग में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम बनाने जा रहे हैं वेजिटेबल पुलाव। इसके लिए मैंने सबसे पहले 1 कप चावल लिया है। ये मेरा बासमती चावल है जो एकदम खुला खुला बनेगा। इन चावल में मैं पानी डाल करके अच्छे से 2-3 बार धोऊंगी ताकि चावल का जो स्टार्च होता है वो निकल जाए, और चावल का स्टार्च निकलने से चावल खुले खुले बनेंगे, आपस में चिपकेंगे नहीं। ये देखिए, ये चावल का जो स्टार्च होता है वो वाइट कलर से ऐसे निकल जाएगा पानी में। इसको हमें अच्छे से वॉश करना है। ये आप देख रहे हो मैं कैसे ही चम्मच की सहायता से इसे स्टार्च निकाल रही हूँ चावल का। ये देखिए, ऐसे ही आपको 2 या 3 बार अच्छे से धोना है। ये मैंने धो के साफ़ कर लिए है। चावल में मैंने पानी डाल करके अब मैं इसको 15-20 मिनट तक रेस्ट करने दूंगी, ताकि मैं जब चावल पकाऊंगी तो जल्दी से चावल पक जाएंगे और मेरे फूले फूले चावल रहेंगे। अब मैं आपको सामग्री बता देती हूँ। मैंने चावल लिया है, मटर, 1 बड़ा आलू लिया है, कुछ बीन्स लिया है, 1 बड़ा प्याज काट लिया है मैंने, 1 या 2 गाजर ले लेंगे, फूल गोभी जिसके फूल मैंने अलग कर लिए हैं, और ब्रोकली ली है। सब्जी आप अपने मनपसंद के अनुसार ले सकते हो। मैंने कुछ खड़े मसाले लिए हैं, जीरा, दालचीनी, लौंग, सूखी लाल मिर्च और छोटी इलायची। चलिए हम इसको बनाते हैं। सबसे पहले मैंने कुकर में घी गर्म करने के लिए रख दिया है। घी से ही पुलाव हमारे खुशबूदार बनेंगे। अगर ये हम तेल में बनाएंगे तो पुलाव अच्छे नहीं बनेंगे। आप प्लीज़ इसको घी में ही बनाइएगा तो इसका टेस्ट और भी बढ़ जाएगा। ये देखिए, मेरा घी गर्म हो रहा है। घी गर्म हो गया है। मैं अब इसमें सूखे मसाले डाल देती हूँ। लाल मिर्च, छोटी इलायची, 2 लौंग, दालचीनी का टुकड़ा और ये जीरा। इस रेसिपी का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। प्लीज़ आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, मेरी रेसिपी को पढ़िए और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए। ये देखिए, मेरी सूखी सामग्री जो मैंने डाली थी वो भून गई है। अभी मैं इसमें प्याज डाल रही हूँ, ये आलू। सबसे पहले मैं इनको ही पकाऊंगी। इससे प्याज जब भून जाएगा तो खुशबूदार हो जाएगा और पुलाव बहुत टेस्टी बनेगा। तो मैं इसको 1-1.5 मिनट तक पकाऊंगी। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। ये देखिए, मेरे प्याज भुन गए हैं। चलिए अब इसमें मैं बाकी सब्जियों को भी डाल देती हूँ। गाजर, बीन्स, मटर, फूल गोभी और ये ब्रोकली। मैंने सभी सब्जियों को बड़ा बड़ा साइज़ में काटा है। इससे पुलाव में सब्जियां दिखने में अच्छी दिखेगी और ज़्यादा गलेगी भी नहीं। अभी मैं इसको कम से कम 2 मिनट तक इसको इसी में पकाऊंगी ताकि सब्जियां भी घी में पक जाए और खुशबूदार हो जाए। ये देखिए, लगता है घी का खुशबू भी आ चुका है मेरी सब्जियों में। अभी मैंने चावल का पानी अलग कर दिया है और ये चावल को भी मैं इसमें डाल देती हूँ। ये मेन स्टेप है, आप ज़रा ध्यान से देखिएगा कि मैं किस तरह से बना रही हूँ। इसी वजह से ये चावल खुले खुले बनेंगे। ये चावल डालने के बाद में मैं 1 बड़ा चम्मच घी डाल रही हूँ। अभी घी में मैं चावल को अच्छे से पकाऊंगी जब तक पानी बचा हुआ है चावल के अंदर वो सूख ना जाए और मेरी चावल और सब्ज़ी एकदम ड्राई हो जाएगी, तभी मैं इसमें पानी और नमक डालूंगी। यही मेन स्टेप है जिसके कारण मेरे चावल खिले खिले बनेंगे, आपस में चिपकेंगे नहीं। ये मैं अभी इसको कम से कम 1-1.5 मिनट तक इसको पकाऊंगी। जब चावल को आप ड्राई कर रहे होंगे, पका रहे होंगे, तब आप प्लीज़ इसको बीच में 1-2 बार हिला लीजिएगा, जिससे चावल नीचे चिपकेंगे नहीं। अगर चिपकेंगे नहीं तो इसका टेस्ट एकदम बरकरार रहेगा।
ये देखिए मेरी चावल ड्राई हो चुकी है। मेरा मेन स्टेप कंप्लीट हो चुका है। अभी मैं इसके अंदर पानी डाल दूँगी। मैंने 1 कप चावल लिया था, इसके लिए मैंने इसमें 2 कप पानी डालूँगी। ये 2 कप मैंने पानी डाला है और इसके साथ साथ में इसमें नमक भी डाल देती हूँ। नमक आप अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल दीजिएगा। ये पकने के लिए तैयार हो गए हैं चावल। अभी मैं कुकर को बंद कर देती हूँ और इसको पका लेती हूँ। सीटी आने तक ही मैं चावल को पकाऊंगी। ये मेरी सीटी आ चुकी है, मैंने गैस बंद कर दिया है। अब मैं कुकर को सेल्फ ठंडा होने दूंगी। जब तक ये अपने आप पूरी तरह ठंडा ना हो जाए तब तक मैं इसको नहीं खोलूँगी। ये देखिए मेरा कुकर ठंडा हो चुका है, इसमें बिल्कुल भी गैस नहीं बची है, आराम से खुल रहा है। ये देखिए अंदर से बहुत गर्म है। आप इसको बड़े चमचे से या फिर चम्मच से आप मत हिलाइएगा। एक बार आप कुकर से भी हिला सकते हो, नहीं तो आप फोक की सहायता से हल्का हल्का हिला सकते हो, इससे चावल टूटेंगे नहीं। ये देखिए चावल और वेजिटेबल सब हिल रहे हैं, इसका मतलब कोई भी आपस में चिपका हुआ नहीं है। मेरा वेजिटेबल पुलाव एकदम रेडी है। आपको मैं दिखा देती हूँ, ये खुला हुआ भी है एकदम और कच्चा बिल्कुल भी नहीं है। ये देखिए पूरी तरह से पक चुके हैं मेरे पुलाव, देख लीजिए। प्लीज़ आप इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा, खुद भी खाइए, सबको खिलाइए और अपने अनुभव मेरे साथ शेयर कीजिए। मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताइए। आई एम श्योर आप बनाते होंगे ये वेजिटेबल पुलाव, लेकिन आप इस तरह से भी बनाइए और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी। मैं इस रेसिपी का लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। आप मेरी वेबसाइट पे जाइए, रेसिपी पढ़िए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ये बेल आइकन ज़रूर दबाइए ताकि मेरे और भी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपके पास आ सके। ये देखिए चावल एकदम खुले खुले हैं। अभी मैं इसको सर्व करती हूँ। गर्मा गर्म वेजिटेबल पुलाव तैयार है सर्व करने के लिए। ये देखिए आपको दिखाती हूँ कि ये कलरफुल भी लग रहे हैं, साथ में एकदम खुले खुले खुशबूदार वेजिटेबल पुलाव बने हैं। आप ये वेज पुलाव अपने घर में बना के खाइए और अगर कोई गेस्ट आ जाता है तो फटाफट से कुकर में बना लीजिए वेज पुलाव। और आप किसी पार्टी में भी बनाते हो तो भी बहुत अच्छा लगता है। ये देखिए अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए, मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर ज़रूर कीजिए। धन्यवाद।